રાજધાની દિલ્હી જ્યાં લોકોને વાયુ પ્રદૂષણ અને ધુમ્મસનો બેવડો માર સહન કરવો પડી રહ્યો છે દિલ્હી એનસીઆરના લોકોને હજુ ઝેરી હવાથી કોઈ રાહત નથી મળી આજે દિલ્હીના અનેક વિસ્તારમાં એર ક્વોલિટી ઇન્ડેક્સ પાંચસો ની નજીક પહોંચી જતાં લોકોની સ્થિતિ કફોડી બની છે આનંદ વિહાર અશોક વિહાર બાવાના રોહિણી વિવેક વિહાર વજીરપુર જેવા વિસ્તારોમાં ભયંકર પ્રદૂષણ છે તો આ તરફ રાજધાનીના ઘણા વિસ્તારોમાં ગાઢ ધુમ્મસ છવાઈ જતા સામાન્ય જનજીવન ખોરવાયું અક્ષરધામ મંદિર પણ ધુમ્મસમાં ઢંકાઈ ગયું ગાઢ ધુમસના કારણે અનેક ફ્લાઇટ્સ પણ મોડી પડી प्रदूषण से निजात कैसे मिलेगा और इसी के लिए ग्रैफ फोर आ, सरकार की तरफ से लगाई लगाया गया है स्कूल में जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उनको हाइब्रिड मोड पर किया गया है जो सीनियर सिटीजन हैं जिनका जिक्र भी आप कर रही थी सबसे ज़्यादा जो अस्थमा के पेशेंट हैं उनको यह सलाह दी गई है कि वो जरूरत ना हो तो घरों से बाहर ना निकले और अगर निकलते हैं तो जैसा भी आपने बताया कि उनको दो से तीन लेयर का मास्क पहनना पड़ेगा सबसे बड़ी बात है कि एक और एयर पोल्यूशन जहां पर एयर क्वालिटी इंडेक्स चार के फिलहाल रिकॉर्ड किया गया है वही जो आ, कोहरा है उससे भी कहीं ना कहीं लोगों को बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस टाइम हम देखिए इंडिया गेट के कर्तव्य पथ पर हैं। और मेरे ठीक पीछे आपको जो ट्रैफिक है वो दिख रहा होगा हालांकि ट्रैफिक एडवाइजरी भी जारी की गई है कि तमाम जो गाड़ियां निकल रही हैं वो अपनी गाड़ियों की जो हेडलाइट है वो जलाकर निकल रही हैं और बहुत स्पीड कम है ज्यादा क्योंकि विजिबिलिटी बहुत लो है यहाँ से कम से कम तीस मीटर की दूरी पर ही इंडिया गेट है जो देखिए इस कोहरे की वजह से वो दिखाई ही नहीं पड़ रहा है तो स्थिति बेहद कहीं ना कहीं खराब है इस कोहरे की वजह से क्योंकि दिल्ली एनसीआर में कोहरे का जो कहर है जैसे जैसे मौसम बदल रहा है कोहरे का जो कहर है वो दिल्ली एनसीआर में लगातार जारी है